हेलो स्टूडेंट, आज आप लोग को इंग्लिश पढ़ाएंगे। इंग्लिश में ए साउंड वर्ड जिसके बीच में ए आएगा। जैसे देखिए पिक्चर में वैन VAN बीच में ए आया, RAT रैट बीच में ए आया, MAT मैट बीच में ए आया, PAN पैन बीच में ए आया, BALL बॉल बीच में ए आया, WALL वाल। ये पिक्चर के साथ जो था वो आपको पता है। अभी बिना पिक्चर का देखिए आपको क्या क्या है। ए साउंड में और क्या क्या आता है। BAT बैट, CAT कैट, HAT हैट, RAT रैट, DAT DAY डे, HAY है, SAY से, MAY में। देखिए सबका बीच में ए आया। फिर देखिए BALL बॉल, TALL टॉल, MALL मॉल, WALL वाल, RATE रेट, DAT डेट, FAT फेट, HAT हेट। इसमें भी देखिए बीच में सब में ए आया। फिर FAIL फेल, TAIL टेल टेल, PAIL पेल, MAIL मेल, CAME केम, GAME गेम, NAME नेम, FAME फेम, BRK बार्क, DRK डार्क, MARK मार्क, PRK पार्क। ये आप लोग को ए साउंड वर्ड हम पढ़ाए जिसके बीच में ए आया। इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। बाय।